मानो बचपन फिर से लौट आया। वही खुशी, वही बहार, टॉय ट्रेन में हंसते खिलखिलाते बच्चे। हमने तो इन ट्रेनों की सवारी बचपन में नहीं की, तो क्या हुआ, अब कर लेंगे। मगरमच्छ देखने का यह पहला अनुभव था। छोटी सी रील्स बनाने की ये पहली कोशिश थी। कोशिश तो कर ही सकते हैं, भले बना पाए या नहीं बना पाए। होगी लोगों की कोई और जान, लेकिन हमारी जान तो एक दूसरे में बसती है। और ये मेरा पहला अनुभव था अपने परिवार के साथ घूमने का। बहुत ज़्यादा मज़ा आया। तो आप अपने परिवार के साथ कहाँ घूमने जाते हो? हम अपने पूरे परिवार के साथ अपने घर के बगल में एक पार्क में घूमने गए थे, जहाँ बहुत मज़ा आया। और परिवार के साथ घूमने का एक अलग ही अनुभव है।